कबूतर डेजर्ट में एक पेड़ पर रहता था। कबूतर को एक दिन एक बहुत बड़ा मटका दिखाई देता है। कबूतर एक लकड़ी के सहारे मटके पर चढ़ जाता है। कबूतर देखता है कि मटका पानी से भरा हुआ है। कबूतर तुरंत समझ जाता है और एक पाइप को मटके में लगा देता है। पाइप से पानी बाहर निकलने लगता है। जिंदा बचे जानवर पानी पीते हैं। फिर कबूतर एक बहुत बड़ा पाइप मटके में लगा देता है। देखते ही देखते सारे रेगिस्तान में पानी फैल जाता है। जंगल में हरियाली छाने लगती है और सभी जानवर खुश होते हैं। तभी कबूतर रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं